أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من ذكره شرف للعالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد العرب والعجم، جسمه مقدس وعبده مقدر ومقدار مصباح الجبل الشهير لكم صاحب الجود والكرم مولانا عبد الفاصل. الحمد لله الذين الطاهرين المعصومين المظلومين وشفيع المتقين، اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: وما تشاءون الا ان يشاء الله. صلوات محمد وعلى اله جو جا رہے ہیں وہ آرام سے جائیں، جو بیٹھے ہیں وہ بیٹھے رہیں، جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں. ہمارے یہاں تماشا نہیں دیکھا جاتا، مجلس اور مسائل سننا چاہتے ہیں، بیٹھ جائیے. جو جہاں بیٹھ جائیے. آپ لوگ جانتے ہیں 10-12 سال سے میں کوئی 12-13 یا 15 منٹ پڑھتا ہوں، اس سے زیادہ نہیں پڑھتا. بیٹھ جائیے، بیٹھ کے سنیے. بہت اچھی تقریر ہے مولانا موصوف ابھی کر رہے تھے، اپنے جذبات کا اظہار ولایت علی ابن ابی طالب، اور جو باتیں بھی بیان کی، بہرحال آپ کی ساری بڑی کتابوں میں موجود ہے، اور بہت ہی اچھا بہت اچھی اور اچھے انداز سے اپنی بات پیش کر رہے تھے. اور میں آپ کو ایک پتے کی بات بتاؤں کہ جو ہم اہل بیت کو وسیلہ مانتے ہیں، وہ اسلام میں اہل بیت کے علاوہ کوئی وسیلہ ہے ہی نہیں. نہیں، آپ نے تھوڑا سا اسے تاریخ کے پس منظر میں نہیں سمجھا. اہل بیت کے علاوہ کوئی وسیلہ ہے ہی نہیں. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ خلیفہ اول نے اپنی پوری زندگی میں کوئی دعا ایسی نہیں مانگی جس میں خلیفہ دوم کو وسیلہ بنایا ہو. میری عادت ہے میں چند جملوں میں تاریخ پڑھتا ہوں، اور میں پوری ذمہ داری سے تمام کتب اہل سنت کی ذمہ داری لے کے کہہ رہا ہوں کہ خلیفہ دوم نے اپنی پوری زندگی میں کوئی دعا نہیں مانگی جس میں خلیفہ سوم کو وسیلہ قرار دیا ہو، اور انہوں نے اپنی پوری زندگی میں کوئی دعا نہیں مانگی جس میں انہوں نے خلیفہ اول یا دوم کو وسیلہ قرار دیا ہو. مگر میں نے پوری کتابوں میں دیکھا بھی ہے اور دکھا بھی سکتا ہوں کہ محمد نے پوری زندگی میں جب بھی دعا مانگی علی کے وسیلے سے دعا مانگا. آئے آئے آئے، ایک بار درود پڑھے محمد و آئے. واسی صاحب، ایک خوبصورت بات آپ کو بتاؤں کہ کمال ہے باپ بیٹوں کا، کمال ہے باپ بیٹوں کا، علی جیسا باپ اور حسین جیسا بیٹا، کمال ہے باپ بیٹوں کا کہ باپ کے نام پر کوئی خوش نہیں ہو سکتا جب تک حلالی نہ ہو، اور بیٹے کے نام پر کوئی رو نہیں سکتا جب تک شکم پاک نہ ہو. یہ کمال ہے اس کا. اگر بیٹے پہ رونا ہے تو پیٹ پاک ہونا ضروری ہے، باپ پہ مسکرانا ہے تو نسل پاک ہونی ضروری ہے. اس لیے میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ کربلا میں وہ نہیں رو سکتا جو غدیر میں مسکرا نہیں سکتا. درود پڑھے محمد والا. آپ کو قدم نہیں اٹھانا پڑتا، اگر حلال ہے تو خود بخود اٹھتا ہے، یہ خود بخود اٹھتا ہے، یہ لاکھوں کے مجمع میں اکیلا اٹھتا ہے، یہ کہیں بھی ہو ایک قدم نہیں رکتا، دوسرے زبان نہیں رکتی.
और कमाल की बात है, ये जो आपका पड़ोसी दुश्मन मुल्क है ना, ये जब बन गया तो पहले तो लड़ाई लड़नी थी भाई से, मगर इसके पास असलाह नहीं था, तो पहली जंग में सिपाही नहीं थे, दूसरी जंग में असलाह नहीं था। जब असलाह और सिपाही दोनों हो गए तो सारे कमांडरों ने मिलकर कहा कि कोई एक नारा तो हम लोगों के पास होना चाहिए, क्योंकि बिना नारे के सिपाहियों में जोश नहीं आता। तो किसी ने कहा फला का नारा बना लीजिए, किसी ने कहा फला का नारा बना लीजिए, किसी ने कहा फला का नारा बना लीजिए, किसी ने कहा सब हमने फला की तारीफ सुनी है, बहुत खूबसूरत नारा है, उनका नारा बना लीजिए। कर्नल जैदी भी वहां मौजूद थे, वो खड़े हो गए टेबल पे, हाथ रखा, उनका भैया जिसका नारा बनाना है बना लो, मगर हिस्ट्री जरूर देख लेना कि जंग में भागा ना हो। ऐसे का सलामत सलामत बस एक दो बातें और उसके मसाया। देखिए अहले बैत हमारे बड़ा करने से बड़े नहीं है, अहले बैत को खुदा ने बड़ा किया। और अगर कोई सच्चा मोहम्मदी है तो सच्चे मोहम्मदी का उसूल यह है कि उसका अकीदा तबल्ला से शुरू होता है और तबल्ला पे खत्म होता है। मैं दलील दे रहा हूं, दीन की दलील दे रहा हूं। सारे नबियों ने कहा खुदा है, मोहम्मद ने कहा कोई खुदा नहीं है। किसी को समझ लीजिए तो आपको इस्लाम समझ में आ जाएगा। सारे नबियों ने कहा खुदा है, मोहम्मद ने कहा कोई खुदा नहीं है सिवाय अल्लाह के। अल्लाह को मानना बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर झूठों का इनकार करना उससे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर इनकार नहीं करेंगे तो इकरार में मजा नहीं आएगा। अगर अहले बैत का इकरार करना है तो उनके सारे दुश्मनों से इनकार करना होगा। मैंने 3 साल या 2 साल पहले एक जुमला कहा था, ये जो सच्चा इस्लाम है ना, अगर इसका इम्तहान करना है तो जहरा के दरवाजे के पास खड़े हो जाओ, जलते हुए दरवाजे के पास, और फिर फैसला करो तुम जलते दरवाजे के इस पार हो या जलते दरवाजे के उस पार हो। यही है सारा का सारा इस्लाम। और यही है कर्बला में हुसैन ने एक लकीर खींची है, इस तरफ भी मुसलमान है उस तरफ भी मुसलमान है, खुद फैसला करो किधर के मुसलमान हो, इधर के मुसलमान हो या उधर के मुसलमान हो। वो हुसैन जो कर्बला में तने तनहा चारों तरफ से घेर के मारा गया। उसे मेरे भोपाल के अहले सुन्नत वल जमात के बड़ी अच्छी पढ़ी लिखी शख्सियत ने मुझसे कहा, मौलाना ये शहादत पर क्यों रोया जाए। मैंने कहा मेरे भाई तू इंसाफ नहीं कर रहा, शिया शहादत पे नहीं रोते, शिया तो इसलिए रोते हैं कि रवासे रसूल को बड़ी बेदर्दी से मारा गया, घेर के मारा गया, प्यासा रखा गया, बच्चों को उनके सामने जिबा किया गया। अब इस पे भी ना रोए तो कैसा मुसलमान है। रोया करो, रो रुलाओ, रोने वाले की सूरत बनाओ। आयतुल्लाह शूस्तरी का जुमला नकल करूं, वो कहते हैं कि 60 बरस के बाद मैंने ये देखा कि वो कौन सी चीज है जो मुझे मेरे खुदा से सबसे ज्यादा नजदीक करती है और मेरा खुदा सबसे जल्दी राजी होता है। तो उन्होंने कहा मैंने रुकू को देखा, सजदे को देखा, इबादत को देखा, सबको देख लिया, और फिर समझ में आया कि जो चीज मुझे सबसे ज्यादा नजदीक करती है खुदा के, वो हुसैन पर किया हुआ क्रिया है। देखो जब हम सजदा करते हैं हम अपने सजदे की गारंटी नहीं ले सकते कि साहब हमारा जो सजदा है वो इतना साफ है कि हमने सजदे में कुछ भी नहीं सोचा, बस जो सोचा खुदा के बारे में सोचा। मगर मैं इस मेंबर से गारंटी ले सकता हूं कि मेरा 20 साल का जवान जब अली अकबर के लिए रोता है तो उसके आंसुओं में अली अकबर के अलावा कुछ नहीं होता, वो बस अली अकबर को रोता है। हमारे ये सुन्नी बरादरान, हमारे ये हिंदू बरादरान, ये जो लोग भी यहाँ आते हैं, जो लोग भी इस गांव का अंजुमन का
लोगों का साथ देते हैं, उन सब के लिए कह रहा हूं, हुसैन किसी का उधार नहीं रखता। तुम करके देखो, हुसैन तुम्हें बदला दे के दिखाएंगे, आप देखो ना। मुमकिन है हुसैन के जायर का, हुसैन के जायर का उसके गांव में अपना मकान ना हो, मगर जब वो हुसैन के दियार में पहुंच जाता है ना, तो फिर कब्र के पास नमाज कसर नहीं होती। पता है क्यों? इसलिए कि हुसैन किसी को बेवतन नहीं रखते। जब जाते हो तो कफन लेके आते हो। पता है क्यों? हुसैन किसी को बेलिबास नहीं रखते। मजलिसों में जब जाते हो तो कब्र उठा के आते हो। हुसैन किसी को भूखा नहीं रखते। ये तो घराना ही ऐसा है जिसने बातें भी जबकि खिला के की, मगर उम्मत ने इन्हें प्यासा रखा। जब मुझे बताओ, क्या करबला में भूख नहीं थी? मगर तुम मुझे एक जगह दिखा दो जहां अहले बैत के बच्चों में से किसी एक ने भूख का शिकवा किया हो। ये प्यास का शिकवा भी मुझे मिंबर की कसम है, ये प्यास का शिकवा भी बस अब्बास की जिंदगी तक था। मगर जब 4 साल की बेटी ने अपने बाबा के पास जाके हाथ फैलाए और कहा, बाबा अपनी गोदी में उठा ले मुझे, मेरा चचा दिखाई नहीं दे, जज़ाकुम अल्लाह, खुदा तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा के। 7-8 मिनट मुझसे मसाए सुन। सकीना ने बहुत देर तक देखा, सकीना को अलम दिखाई न दिया। अपने बाबा के पास आई, आके फरमाती, बाबा मुझे गोद में उठा ले। बाप ने बेटी को गोद में उठाया। बाबा तेरे सर की कसम, बस ये बता, बाप बन के नहीं इमाम बन के बता, मेरा चचा वापस आएगा या नहीं आएगा? अभी हुसैन अपनी बेटी से गुफ्तगू कर रहे हैं, तभी सकीना की नजरें फरात की तरफ जा रही हैं। अलमा फरमाते, ये वो वक्त है, ये वो वक्त है जब ठीक सकीना के मशकीजे में तीर लगा था, क्योंकि हाथ कटने के बाद, आंखें जख्मी होने के बाद, सर फटने के बाद भी अब्बास का घोड़ा धीरे धीरे खेमे की तरफ जा रहा था, मगर जब मश्क छिद गई, अब्बास का घोड़ा पलट गया। ये वो वक्त था, ये वो वक्त था जब अली के बेटे ने जलाल की आंखें बदली। अब मत आपको पता नहीं, मैं तुम्हें समझा पाऊं कि नहीं समझा पाऊं। जलाल की आंखें बदली, अब जो खेमे की तरफ देख रहे थे, बड़ी बेकसी का आलम था, बड़ी बेबसी का आलम था। न जाने अब्बास के दिल में क्या कैफियत थी। ये वो वक्त था जब सकीना ने अब्बास को देखा, अपने बाबा की गोद से उतरी। हुसैन ने कोई अमल नहीं किया, तारीफ कहती, जमीन से एक मुश्त खाक उठाई, सकीना के सर पे डाली, मेरे लाल तेरा चचा वापस नहीं आएगा। मेरे पास वक्त और ताकत दोनों नहीं कि तुम्हें मसाइब समझा सकूं, लेकिन बड़ी देर से बैठे हो, तुम्हें पता है करबला में सबसे ज्यादा हुसैन कब रोए हैं। ये वो वक्त है जब अली अकबर ने अपने बाबा को पुकारा। कई बार हुसैन जमीन पर बैठे, कई बार जमीन से उठे। जब अली अकबर के पास पहुंचे, तारीफ के बड़े अजीब जुमले, अली अकबर ने बाबा को नजदीक बुलाया, हुसैन नजदीक आए, और नजदीक बुलाया, हुसैन के पास और नजदीक आए। धीरे से सवाल किया, बाबा ये बता, तुझे देख के ऐसा लगता है जैसे मुश्तक आते आते तू कई जगह ठोकरे खा के गिरा है। रोके फरमाया, लाल कोई सवाल ना कर, 18 बरस में हमेशा अली अकबर ने दोनों हाथों को उठा के सलाम किया। पहली बार जब एक हाथ उठा तड़प के सवाल किया, मेरे लाल ये बता, तेरे सीने पर तेरा हाथ क्यों है? बाबा, मारने वाले ने बच्ची मारी है, बेटा कौन था? बाबा, ये नहीं पता, बस ये कहता हुआ गुजर गया, सुना है हुसैन बड़ा साबिर है। देखते हैं बेटे के सीने पर बच्ची का फल कैसे बर्दाश्त करता है। हुसैन जमीन करबला पर बैठ गए,
उसे नबच्ची निकालने के लिए अपनी उंगलियां पे बस की। मैं मजलिसों में पढ़ा करता हूँ, तुमने मुझसे सुना है अगर हाथों के बीचों बीच छुरी आ जाए और तुम छुरी को पकड़ो तो मेरा सारा हाथ कांपेगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे बच्ची की अनी में उंगलियां बेबस की, हुसैन को लगा मेरा अली अकबर कांप रहा है। हाथों को हटा दिया, जब भी रोया करो बाबा से बुलंद रोया करो, ऐसे रोया करो कि सकीना बीबी को यकीन आ जाए कि अगर ये कर्बला के मैदान में होते कोई उनके अकबर को बच्ची ना मारता। अपने हाथों को हटाया, फिर दोबारा बच्ची की तरफ अपने हाथों को बढ़ाया। अभी बच्ची की तरफ हाथ रखा ही था कि हुसैन को लगा मेरा अली अकबर कांप रहा है। फिर वापस हाथ हटा लिया तीसरी बार। इससे पहले कि हुसैन हाथ आगे बढ़ाते, अली अकबर ने खून से भरे हुए अपने हाथों को धीरे धीरे बाबा के सर की तरफ ले जाकर सर पे रखे। कहा, बाबा तेरे सर की कसम मैं नहीं कांप रहा, कर्बला हिल रही है। ए बाबा मैं नहीं कांप रहा, कर्बला हिल रही है, पर्ची खींच ले। हुसैन ने पर्ची खींची, पर्दा हटा,